फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। आज हम बनाने जा रहे हैं एक ऐसी रेसिपी जिसे खाकर आप कहेंगे वाह कितना टेस्टी बना है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करेंगे, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है और इसे हम बनाएंगे पत्ता गोभी से। तो चलिए फ्रेंड, बनाना स्टार्ट करते हैं। लेकिन